This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only. Hello everyone, this is Aditi. This is Manya. And today we are here with a new program, WhatsApp Miracles. And today we are honored to welcome Professor Soma Anand Mishra, Director and Head of Department of Architecture and Town Planning. Today we will have an interesting conversation on a very known topic, stereotypes. So let's start with the conversation, everyone. Alright ma'am, so I'll be starting on our conversation by asking that what are your thoughts on stereotypes? Stereotypes are, it is a phenomenon, it is a natural phenomenon in human brains actually. And all human brains, they have the tendency of dividing the society, dividing everything, living, non-living into groups. Aur phir hum baki pura energy hum usme lagate hain. सोचने में कि विच इज़ ये जो पर्सन या थिंग हमने देखा ये किस ग्रुप को बिलोंग करता है, वो एक जनरलाइज्ड स्टीरियोटाइप थिंकिंग होती है. दैट्स वाई इसको स्टीरियोटाइप बोलते हैं, बिकॉज इट इज़ अ वेरी सुपरफिशियल एंड प्री जजमेंट. वी डोंट गिव लॉट ऑफ टाइम ऑन इट एंड एक जनरलाइज फॉर्म में हम उसको कर देते हैं कि ये अगर ऐसा है तो फिर ये इस ग्रुप का है, ऐसा है तो इस ग्रुप का है. दिस इज़ एक्चुअली स्टीरियोटाइप व्हाट आई थिंक इज़. So ma'am, like there are so many stereotypes that exist, so like there must be one stereotype that you have come across so frequently, so what is that stereotype? That is, I think like in studies it is believed that the girls, they are very good at in languages, or they are good at making sketches, drawings and doing cultural activities, and maybe they are good speakers also. And if talking about boys, they are thought to be technically very sound, very good in mathematics. And girls ko sochte hain ki wo soft hote hain, to fir wo maths aur technical cheezon mein acche nahi ho sakte. Ye stereotype I have come across. Yeah, basically in our house also, whenever the guest arrives, so it is always like if there is a boy in the house, to hum usse hi bolenge like we have to buy cold drinks or any stuff like that. तो हम उनको ही भेजेंगे कि जल्दी से जाके शॉप से लेकर आ जाना वो, या कुछ भी बाहर का काम है तो इट इज़ वो एक स्टीरियोटाइप ही है कि वो बॉय ही जाएगा. और अगर उसे सर्व करना है हमें किचन से लाके कुछ भी उन्हें, तो वो एक गर्ल ही जाएगी, हम ही जाएंगे, तो वो किचन से उनको चीज़ें ला के देंगे. ये हम शुरू से देखते आ रहे हैं कि अगर बाहर जाना है तो वो लड़का ही जाएगा, और घर के काम से रिलेटेड कोई भी चीज़ होगी तो वो लड़की ही करेगी उसे. Absolutely. And in fact, ये चीज़ आगे इतनी कंटिन्यू हो जाती है, even after marriage, if a man is doing household works, so it is considered that he is doing something out of the box and thing. But अगर वही चीज़ एक women कर रही है तो वो इतनी normalized है कि ये तो उसका काम ही है, ये तो उसको करना ही है. And even it exists during the marriage also, we will ask लड़के से what is your package, and from girls it asks आपको घर का काम आता है. Yeah. So it continues from the childhood और वो end तक exaggerate होता चला जाता है. This is what I think basically. Yeah. Okay, so that one stereotype which you have faced through your life journey, कि आप वो face करते आ रहे हो, आपके साथ वो चीज़ हुआ हो. Like when after what I really faced myself is after doing 12th, I got selected in engineering B.Tech electronics instrumentation. Okay. But then later on, after around 2 months, I came to know that I have got selected in architecture also, and my name was in the waiting list. But still my father, he being an engineer, but still he thought that architecture is good for girls. Yeah. And that one stereotype, due to that stereotype thinking, I got into architecture. Second thing is, after one gets into architecture, then also the stereotype thinking of society, it exists. And in that actually it is said that boys hain to wo field ka kaam acche se kar payenge, wo office sambhal payenge, and girls hain to better hai aap research mein jao ya academics mein jao. Ye sirf architecture nahi, bahut sare fields mein as a same type ki soch hai. To ye to maine khud face kiya, and I am a victim of that. Because of that only I am into architecture, and maybe because of that I am into
academics. Yeah, but you are a very successful victim. Yeah, so the similar which I faced was like when my 10th ended. तो मुझे ये था कि कॉमर्स के सब्जेक्ट यू नो द नेम्स आर वेरी डिफरेंट कि इकोनॉमिक्स बिजनेस स्टडीज़ तो मुझे नाम से ही वो अट्रैक्शन होता था कि ये पढ़ना है ये बिल्कुल अलग है क्योंकि 9th-10th में बायो मैथ्स ये सारा तो हम ऑलरेडी पढ़ते हुए ही आ रहे थे तो मुझे था कि अब ये नेक्स्ट फील्ड में जाएंगे तो जैसे ही हमारा वो फॉर्म फिल करने का टाइम आया तो व्हेन आई जस्ट चूज कॉमर्स देन आई जस्ट रिसीव सो मेनी फोन कॉल्स अदिति व्हाई यू हैव सेलेक्टेड कॉमर्स पढ़ने में अच्छे नहीं होते वो कॉमर्स वाली लाइन में जाते हैं और ब्राइट स्टूडेंट्स होंगे वो साइंस में ही जाएंगे क्योंकि वो एक स्टीरियोटाइप तब भी मुझे ऐसा लगा क्यों कॉमर्स से भी हम लोग सी ए एंड देर आर मेनी हाई पोस्ट जो कॉमर्स के स्टूडेंट ही वो कर पाते हैं एंड कॉमर्स साइंस तो कॉमर्स साइंस इट हैपेंस इन को करिकुलर एक्टिविटीज आल्सो अगर समवन इज सो ब्रिलियंट एट को करिकुलर ना Still then the parents, teachers and everyone will ask ki marks kitne aaye tumhari graduation mein kitne aaye ya school mein kitne they will always ask your percentile wo ek consider hi nahi karte ki aapne baaki cheezon mein aap kitna excel kar rahe ho no matter aapne like state khela ho nationals khela ho that doesn't vary them so this is something even mere ko khud ko dance and all ka itna craze tha बस स्टार्टिंग से अपब्रिंगिंग ऐसे होती है कि पढ़ो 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 पेपर आ रहे पढ़ने लग जाओ टेस्ट है पढ़ो 20 मार्क्स की एग्जाम है 18 तो आने ही आने चाहिए हाँ। वो चीज़ चलती रहती है स्टार्टिंग से तो हमेशा वो रहा कि पहले पढ़ाई बाद में एक्टिविटीज़ तो लेकिन अगर हम को करिकुलर एक्टिविटीज़ में देते हैं तो आज के टाइम में जो एक्सट्रोवर्ट का वो चला है वो सारी चीज़ें उधर से आते हैं हम इंटरेक्शन कर रहे हैं तो अगर हम करिकुलर एक्टिविटीज़ में अपने आप को वो चीज़ डालेंगे तो वो चीज़ें भी वहीं से ही आती हैं लेकिन वो प्रायोरिटी एकेडमिक्स हाँ प्रायोरिटी एकेडमिक्स इवन यू मस्ट बी हैविंग स्टूडेंट्स ना आप टीचर्स का भी ऐसा होता है बट वो एक्चुअली अब धीरे धीरे चीजें चेंज हो रही हैं इट इज अकॉर्डिंग टू अस एक्चुअली जो स्टीरियोटाइप्स किन स्टीरियोटाइप्स को हमें लेके कंटिन्यू करना है और किन को नहीं आप तो हमसे दो जनरेशन पीछे छोटे हो तो बट हमने वो कुछ चीजें हैं जो आप भी फेस कर रहे हो और हम अपने बचपन में भी फेस कर चुके हैं और कुछ चीजें हैं जो धीरे धीरे विद टाइम दे विल फेड अवे एंड इट इज अप टू अस ओनली कि हम कितने कॉन्शियसली उन चीजों को फेस करते हैं और कैसे उनको टैकल करके ठीक करते हैं एग्जैक्टली सो लाइक इस सब में जैसे हमने अभी देखे बहुत सारे स्टीरियोटाइप्स हम करते ही आ रहे हैं सो वन स्टीरियोटाइप जो आपने अपनी लाइफ जर्नी में फेस करा हो जो विच यू फाइंड बहुत वियर्ड है कि उसके एग्जिस्टेंस का कोई मतलब ही नहीं बनता कुछ ऐसा जो आपने फेस करा हो देखा हो वियर्ड स्टीरियोटाइप में मुझे लगता है कि जो हमारे इंडिया में रेसेस का तो इतना डिफरेंस है नहीं कि रेशियल स्टीरियोटाइप इंडिया में इतना नहीं है बट हमारे यहाँ स्टेट वाइज बहुत ज्यादा है कि कुछ एक पर्टिकुलर एक्स स्टेट के लोग हैं तो वो कंजूस होंगे वाई स्टेट के लोग तो बहुत राउडी होंगे और कुछ स्टेट के लोग हैं जो पढ़ाई में बहुत अच्छे ही होंगे दूसरे तो इसमें मार्शल आर्ट्स में और कसरत में ही अच्छे होंगे पढ़ाई में अच्छे नहीं हो सकते तो ये थोड़ा मुझे वियर्ड स्टीरियोटाइप लगता है हमारे में भी होता है कि इस स्टेट से ऐसे बच्चे निकलेंगे इस स्टेट से ऐसे बच्चे निकलेंगे ऐसे में सेम लाइक आई बिलोंग फ्रॉम बेसिकली दिल्ली एनसीआर सो कल्चर डिफरेंस आ जाता है मेन यूपी और दिल्ली एनसीआर में इस साइड आए पीपल थिंक एटीट्यूड है जस्ट बिकॉज ऑफ द एक्सेंट And one more which I found is like stereotype blue and pink. I don't know why this happens. कि छोटे से अगर लड़की है तो पिंक कलर की बारबी डॉल आएगी पिंक कलर का उसका रूम का कलर होगा स्टेशनरी बैग्स एंड ऑल उसके पिंक कलर के होंगे तो ये भी एंड इट इज सो वियर्ड कि हम कलर से कैसे डिस्टिंग्विश कर सकते हैं ये गर्ल का कलर हो गया ये बॉय का कलर हो गया कलर साइकोलॉजी भी है इसके पीछे एक्चुअली बॉयज का फेवरेट कलर पिंक होता है एंड गर्ल्स का फेवरेट कलर ब्लू होता है तो इसीलिए गर्ल के बिलोंगिंग्स को पिंक नहीं करना चाहिए बट गर्ल्स जो पहने अगर चाह रहे कि बॉय को अच्छा लगे देन दोज थिंग्स कैन बी पिंक एक्चुअली इट इज़ आफ्टर साइकोलॉजी एंड ये धीरे धीरे प्रैक्टिस में आ गया अब प्रैक्टिस में आते आते फिर छोटी सी भी बच्ची होती वो अपने से बड़ी बच्ची को देखती है कि वो सब कुछ पिंक यूज़ कर रही है तो उसका एक ऑटोमेटिक लाइकिंग उसका पिंक के लिए हो जाता है सेम गोज विद ब्लू ये कुछ स्टीरियोटाइप्स तो हमने बनाए हुए हैं एंड वो फिर आगे के जनरेशंस में कैरी फॉरवर्ड होते जाता है उसका कोई टेक्निकल और साइंटिफिक रीजन नहीं है ये पिंक और ब्लू तो इज आई गेस इट इज द वियर्डेस्ट यस इट इज वेरी हां छोटे में भी हम देखते ना कि वो हमारी बड़ी सिस्टर है उन्होंने पिंक कैरी किया तो मुझे भी सब कुछ पिंक ही चाहिए सो लाइक चाइल्डहुड में भी आपने स्टीरियोटाइप्स एज यू सेड की चाइल्डहुड में भी बहुत से स्टीरियोटाइप्स थे और एंडिंग भी हमारे ऊपर ही है क्योंकि हमने ये स्टीरियोटाइप्स बनाए हुए हैं
तो ऐसा कौन सा स्टीरियोटाइप है जो आपके अकॉर्डिंग आपने बहुत फेस किया लेकिन अब एंड पे आ रहा है धीरे धीरे? इट इज वैनिशिंग. या जैसे बॉयज एंड गर्ल्स का ये टेक्निकल रीजन वाला, ये धीरे धीरे कम हो रहा है. वैनिश तो पूरा हुआ नहीं है बट नाउ पीपल हैव बिकम मोर सेंसिटिव एंड दे स्टार्टेड अंडरस्टैंडिंग इट कि ऐसा नहीं होता है कि ये काम गर्ल्स के लिए ही है एंड ये बॉयज के लिए एज फार एज स्टडीज आर कंसर्न. कि कोई सब्जेक्ट ऐसा नहीं है कि मैथ्स है तो बॉयज ही कर सकते हैं, गर्ल्स नहीं कर सकती है. ये दिस इज वैनिशिंग विद टाइम. और ऐसे में बहुत सीरियस तो ये भी होता है, वी कंसीडर कि ड्राइविंग है तो ड्राइविंग पे गर्ल्स कैसे मजाक उड़ाते हैं, स्पेशली जब मेन देखने के बाद वुमेन आर ड्राइविंग दे विल कंसीडर लाइक कुछ हो ना जाए, ये नहीं चलाएगी मेरी कार नहीं लगा दे, बेसिकली उनका फन सा बन जाता है. इवन स्कूटीज भी, जैसे जब मेरा सीखने का टाइम आया था स्कूटी, तो हमेशा था कि माय मतलब माय ब्रदर इज यंगर देन मी, तो वो भी मेरा मजाक उड़ाता था. अरे भाई लड़कियां चलाएंगी, उनको ब्रेक लगाना नहीं आता, वो तो पैरों से ब्रेक लगाती हैं. तो ये कैसा है कि कोई भी व्हीकल है तो वो लड़के ही बेटर चलाएंगे. एग्जैक्टली. या बट वी आर हैविंग सो मेनी ड्राइवर्स जो रेसेस में भी जाती हैं, गर्ल्स आर द पार्ट ऑफ दैट, पर वो एक स्टीरियोटाइप. लाइक वन मोर स्टीरियोटाइप व्हिच आई हैव मतलब बहुत देखा है, अगर किसी ने ऑयली हेयर करे हुए हैं या प्लेट्स वगैरह बनाई हुई है या वेल ड्रेस्ड है ना, तो चश्मा लगाया भाई पढ़ाकू है, स्टडीज में अच्छी होगी, पढ़ाकू है, इंट्रोवर्ट है, और वहीं पर कोई बहुत खेल कूद रहा है, सबके साथ बात कर रहा है, वो एक्स्ट्रोवर्ट है. एक तरफ पे हम इसी पे बोलते हैं कि सबको इंटरेक्टिव होना चाहिए या लाइफ में आगे बढ़ो, और एक तरफ जब वो बच्चा यही कर रहा होता है तो हम उसी को बोल लेते हैं इतना मत बोलो. लड़के को तो जनरली कितना बोलता है ऐसे मत हंसो, ऐसे मत बैठो, हंसने के ऊपर ये मत करो वो मत करो, लड़के को बोलेंगे जाओ सब करो. या मतलब इन योर डिपार्टमेंट आल्सो देयर वर सेवरल गर्ल्स एंड बॉयज जो वैसे छोटी वोटी बांध के आए, तो इवन आई गेस प्रोफेसर्स एंड टीचर्स आल्सो हैव दैट इमेज ना, कि पहली बार हम अगर कोई थोड़ा ज्यादा एक्सट्रोवर्ट या ज्यादा बोलते तो लगता है ये तो पढ़ने में अच्छा नहीं होगा, वैसा वाला एक बन जाता है. वो बनता है, ह्यूमन ब्लॉग है, वो जो जनरलाइज हम कर देते हैं ना, वो दैट इज not good for the society. For the development of society, for growth of society. Pre-judgment basically. Pre-judgment, And आजकल तो extrovert ही ज़्यादा अच्छा करते हैं, because जितना आप extrovert होगे उतने interactions बनते हैं, उतने connections बनेंगे, और वो बहुत important है आजकल तो career set करने. Basically जैसे government भी ना entrepreneurship की तरफ ज़्यादा जा रही है, तो it is very important to be extrovert, क्योंकि हम जब तक लोगों से बात नहीं करेंगे we will not gain the experience. Like we are talking to you, जैसे आपने वो साइकोलॉजी ब्लू और पिंक वाली बताई, तो दैट वाज वेरी न्यू टू मी दैट बिकॉज़ आई वाज नॉट नोइंग दैट. तो अगर हम बात करेंगे तो ऑफ कोर्स वी या एक दूसरे का पता चले. एक एंडिंग मैसेज मैम कोई हमारी ऑडियंस के लिए और एनी पॉजिटिव नोट. मींस आई थिंक सम स्टीरियोटाइप्स आर गुड बिकॉज़ इफ देयर आर नो स्टीरियोटाइप्स देन यू हैव टू रीइन्वेंट द व्हील. जो व्हील तो कब इन्वेंट हो चुका है एंड हम जीरो से शुरू तो हर चीज में नहीं कर सकते. तो फॉर सर्टन थिंग्स, सपोज वी आर समबडी इज गोइंग टू अ न्यू प्लेस, देन सम स्टीरियोटाइप्स आर गुड कि द पीपल ओवर हियर आर मे बी बहुत वायलेंट होते हों या मे बी बहुत ही फ्रेंडली होते हों. तो ऐसा जो कुछ स्टीरियोटाइप्स तो हमें पता होना चाहिए, जिससे कि हम कहीं पे भी जाएं कुछ भी हम जीरो से शुरू रिसर्च पूरा शुरू नहीं करना पड़े. तो व्हाट इज दैट वन गुड स्टीरियोटाइप व्हिच यू थिंक? Good is, I think, about people, about living things. If some, if we, जैसे हम अगर research ना करें and people tell us, yeah, stereotypes तो होते हैं जो existing होते हैं, हम कहीं से भी, that they come to our ears from so many places. तो उसमें हमें फिर नया कुछ नहीं करना पड़ता. ये जो racial stereotype या जो behavioral stereotype है ना, ये पता होना, ये थोड़ा सा तो exist करे तो ठीक है. कि अगर बिहेवियर यहाँ के लोगों का अच्छा है या यहाँ के लोग बहुत फ्रेंडली हैं, कुछ प्लेसेस के लोग होते हैं कि बहुत फ्रेंडली होते हैं, आपको बहुत वेलकम करते हैं, तो वहाँ पे जाने से पहले हमें पता हो तो अच्छी बात है. और अगर अच्छे नहीं है, अगर वहाँ पे कुछ प्लेसेस हैं जहाँ पे थेफ्ट बहुत ज़्यादा होता है वो सब वो, तो फिर उस जो प्लेस है, सिटी है या कंट्री है, वो थोड़ा बदनाम तो हो जाता है. बट स्टिल it is good, I think, for a newcomer to go there and find out and be a victim of it. It is better to know. The things you know before. And but jo hum har cheez mein hum us
हमेशा देखो कि कहीं पे भी आप जा रहे हो और बहुत बड़ा ग्रुप है, सो इट इज ह्यूमन टेंडेंसी कि अस एंड देम, ये हम करते हैं. Exactly. तो जैसे हम तीनों है ना, हमने जैसे पहले भी हम एक दूसरे से बात कर चुके, तो अब हमारे पास कोई और दो तीन चार बच्चे आएंगे तो हम तीनों का एक ग्रुप बन जाएगा. Exactly. हम बोलेंगे अस एंड वो देम हो जाएंगे. तो ये अस एंड देम भी हम बहुत जल्दी जल्दी इन्वर्टेड कॉमर्स के अंदर कर लेते हैं. तो इट इज, तो ये नहीं करना चाहिए बहुत लार्ज स्केल में, बिकॉज इट डिप्राइव्स द पर्सन हु हैज द क्वालिटी एंड वी आर अनेबल टू नो अबाउट दैट पर्सन ऑल्सो, एंड डिप्राइव्स अस ऑफ नोइंग द पर्सन, द यूनिकनेस ऑफ अ पर्टिकुलर पर्सन. मे बी अ पर्सन इज वेरी यूनिक, एंड वो भी हो सकता है कि आपके उसकी बहुत सारी क्वालिटीज हैं जो आप उसको फॉलो करना चाहो, आप उसके जैसा बनना चाहो, बट हम पहले से ही सोच लेते हैं कि नहीं वो अलग है. तो ये अस एंड देम भी हम इन्वर्टेड कॉमर्स में ह्यूमन बींग्स, बिकॉज हमारे ह्यूमन ब्रेन्स वैसे ही वायर्ड हैं, वी कैन नॉट हेल्प इट, बट वी हैव टू बी लिटिल बिट मोर कॉन्शियस. And we cannot erase all the things and rewrite the things again. But we have to be conscious. Yeah, that is for sure. Ignorant भी नहीं हो सकते, लेकिन ध्यान दो. ध्यान देना पड़ेगा. It's your own mentality कि आप किसको कितना follow कर रहे हैं. हाँ, uniqueness है चीजों में. Exactly. ऐसा exceptions नहीं बोल सकते. Exceptions तो तब होगा, because stereotype and theories में फर्क है. Stereotypes are not theories. Exactly. They are sometimes तो flawless भी नहीं होते हैं, उनमें बहुत सारी कमियां होती हैं. Stereotypes झूठे भी बने हुए होते हैं, बट हम उसको blindly follow करते हैं, तो वो हमें blindly follow नहीं करना चाहिए. So thank you very much ma'am for being here with us and sharing a lot of experience and giving us so much of knowledge about stereotype. And it was a great time having you with us, and conversation was very interesting. Exactly. It was. Thank you so much. Thank you for inviting me and speaking to me. I really enjoyed having the podcast. It was a pleasure. It was our pleasure. Yeah. So here we end our conversation, and thank you for being with us, the Miraccans. So this was Miraccans with Professor Soma Anil Mishra ma'am. Hope you guys have enjoyed our conversation and learned something from that. If you want us to bring more videos like that, please do let us know in the comment section, and also tell that on which topic you guys want us to make new videos. Thank you. Thank you.